आ गया तो मैं चले इस्लाम का सही सोच। किस नाम से चैनल? एडवेंचर टाइम क्लब। एडवेंचर टाइम क्लब। चले मैं सर्च करूँगा। Sure. Thank you. चला सब्सक्राइब भी करेंगे। Thank you. क्या किया हुआ है। थैंक यू। ठीक हो गया भाई। थैंक यू हाँ। जी। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, सैटरडे का दिन है आज और 10 जून है 2023। मैं अभी दोस्त के ऑफिस से निकला हूँ। सैटरडे संडे मेरा ऑफ़ होता है, तो आज ऑफ डे था। तो मैंने किसी काम से हाजी कैंप लाहौर में एक जगह है हाजी कैंप के नाम में से, आप में से शायद अक्सर लोग जानते हो, शिमला पहाड़ी के पास, वहाँ मैंने किसी काम से जाना था। तो बस मैं वहाँ से निकल रहा हूँ ऑफ़िस से वहाँ जाने के लिए। वीडियो के शुरू में जो भाई आपको नज़र आए थे, ये मेरे से पूछ रहे थे कि वी लॉगिंग आप करते हैं, कौन सा चैनल है, क्या क्या सेटअप आपने लिया हुआ है, कितना एक्सपेंस आता है, और इस हवाले से पूछ रहे थे। वैसे तो मैंने ख़ुद भी वी लॉगिंग नहीं स्टार्ट किया, तो मैं कोई बहुत एक्सपर्ट नहीं हूँ। जितना मुझे आइडिया था मैंने थोड़ा बहुत उन्हें गाइड कर दिया। बट ये चीज़ है, ऑब्वियसली ये सामान जो है वी लॉगिंग का और ये सारा सेटअप इट्स क्वाइट एक्सपेंसिव। सस्ता नहीं है ये, एक्सपेंसिव है। अगर आपने अच्छा कंटेंट बनाना है तो थोड़े बहुत पैसे इसमें लगते हैं। बहरहाल थोड़ा बहुत मैंने इन्हें गाइड कर दिया। ही वॉज़ हैप्पी एंड इम्प्रेस्ड। थोड़ी सी मेरे से बाइक से डिटेल्स, बाइक के हवाले से पूछ रहे थे, थोड़ा सा मैंने बताया उस हवाले से, और वो कहते हैं कि वो देखेंगे, चैनल सब्सक्राइब करेंगे, और होपफुली उन्होंने शायद कर भी लिया हो। तो अभी जी मैं फैसल टाउन से निकल रहा हूँ, और ये जो रोड है ये फैसल टाउन को मॉडल टाउन से कनेक्ट करती है। लेफ़्ट राइट आपके नज़र आ रहा होगा गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स की शॉप्स है, टायर की काफ़ी यहाँ बढ़िया मार्केट बन गई है सैफ ट्रेडर के पास। ये फैसल टाउन की तरफ से हम जा रहे हैं और यहाँ से हम कनेक्ट करेंगे। अब कोशिश मैं करूँगा कि किनाल की तरफ जाऊँ, और किनाल जो नहर है वहाँ से होते हुए हम हाजी कैंप की तरफ जाएंगे। थोड़ा सा आगे लेफ़्ट साइड पे यहाँ पे एक काफ़ी मशहूर दही भल्ले वाला है लाहौर में, सब लोग अक्सर लोग उन्हें जानते होंगे जमाल दही भल्ले वाले के नाम से। आई रिमेंबर कुछ अर्सा पहले ये अभी लेफ़्ट साइड पे गुज़रे, और कुछ अर्सा पहले इनसे हम दही भल्ले खाने आते थे। कुछ अर्से से मुराद है कोई 4 साल पहले। तो आई रिमेंबर 60 रुपीज़ का प्याला होता था, और अब जो कि 250 के करीब है। महंगाई ने हर तरफ बुरा हाल किया हुआ है, और शायद जो आप में से इनको जानते हों या जो यहाँ आए हों उन्होंने देखा होगा कि ये भाई माशाल्लाह पिजारों में आते हैं, जो पिजारों मेरे पास है उस पिजारों में आते हैं दही भल्ले लगाने, और बड़े अच्छे दही भल्ले होते हैं इनके, काफ़ी फेमस है यहाँ पे वो। और गुज़र रहे थे यहाँ से, तो मैंने कहा चलें आपको इस हवाले से बता दूँ। वैसे तो आज मेरी छुट्टी है, तो मैं अपने एक दोस्त से मिलने आया हुआ था जिनका कॉल सेंटर बन रहा है, और जिनकी मैंने वीडियो भी आपको लगाई थी, शायद आप लोगों ने देखी हो। तो मैं फिर अभी आगे जा रहा हूँ। सैटरडे का दिन है आज, और शाम के तकरीबन आप समझ रहे 5 बज रहे हैं, और यहाँ से मैं आगे जा रहा हूँ, और साथ साथ आप लोगों को भी दिखाते हुए चलते हैं। और मौसम जो है इस भी काफ़ी गर्म था, सुबह के वक्त काफ़ी गर्म था, और अब आगे देखते हैं कैसा मौसम रहता है। और चलिए मेरे साथ चलते हैं और गपशप भी करते हैं, वीडियो भी देखते हैं, बातें भी करते हैं।
मेरी लेफ़्ट साइड पे आप लोग देख रहे होंगे पंजाब यूनिवर्सिटी का कैंपस है और मैं अभी मेन केनाल रोड की तरफ जा रहा हूँ और मौसम में थोड़ी बहुत तब्दीली आ गई है। स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे मैं मोबाइल पे मैंने व्यू लगाया होता है कैमरे का ताकि मैं देखता रहूँ कि शॉट कैसा आ रहा है। और मोस्टली लोगों ने जो कैमरा मैंने अपनी हेलमेट पे माउंट किया हुआ थोड़ा सा ऊपर लगाया होता है ताकि कैमरे की बैक साइड पे जो स्क्रीन है वहाँ से देख के व्यू पता चल जाए। लेकिन मैं कैमरे की जो स्क्रीन है जो मेरी हेलमेट पे माउंट है मैं उससे देखना प्रेफर नहीं करता। मोबाइल मैंने सामने लगाया होता है, आप देख रहे होंगे, आपको नज़र आ रहा होगा, तो उससे मैं देख रहा हूँ कि कैसा व्यू जा रहा है। उसकी वजह ये है कि असल में काफ़ी सारी डिस्ट्रैक्शन होती है। अब है क्या कि जहाँ पे आप देख रहे हैं, आप एक तो हेलमेट आपने पहनी है और हेलमेट से आपका साइड मिरर्स देखिए आपने मैंने लगाए हुए हैं तो उससे व्यू मिलता है। लेकिन हेलमेट ऑब्वियसली अगर हेलमेट पहनी और हेलमेट उतारी हो तो हेलमेट पहनने से व्यू थोड़ा बहुत कम होता है, थोड़ा ब्लॉक होता है। तो अगर उसके बीच में आप कैमरा भी लगा लेंगे तो होता क्या है कि कैमरा होने की वजह से आपकी डिस्ट्रैक्शन रहती है। आप असल में रोड पे देखने के बजाय कैमरा के थ्रू देख रहे होते हैं और कैमरा की फुटेज रियल फुटेज से 3-4 सेकंड थोड़ा सा लेट होती है। मतलब अगर मैं कैमरा में देख रहा हूँ कि मेरे आगे एक बंदा दूर है लेकिन एक्चुअल वो बंदा करीब होगा, तो इसलिए कैमरा मैंने जो है कैमरे के व्यू से देखने के बजाय मैंने मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर है उसके थ्रू जो मेरे कैमरे में आ रहा होता है उसकी लाइव फीड मेरे मोबाइल फ़ोन में आ रही होती है और मोबाइल फ़ोन से मैं चेक कर रहा होता हूँ। अच्छा, साथ साथ थोड़ा बहुत मैं सेफ्टी का भी जिक्र करना चाहूँगा इसमें। वैसे मैं और भी वीलॉग बनाऊँगा, अक्सर आप लोगों को वीडियो में नज़र आ रहे होंगे। जब का रूल नहीं भी था, जब हमारी तरफ से पुलिस वाले ये नहीं भी कहते थे कि हेलमेट पहने, डे 1 से आई यूज़ टू वेयर हेलमेट। तो हेलमेट ज़रूर पहना करें। आपको वीडियो में नज़र आ रहा होगा बहुत से लोग हैं, बाइकर्स हैं जिन्होंने हेलमेट नहीं पहनी है। प्लीज़ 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 हेलमेट, एक अच्छी क्वालिटी का हेलमेट पहनना बहुत ज़रूरी है। खैर मैं एक प्लान कर रहा हूँ कि मैं इस पर एक अलग से वीडियो बनाऊँगा कि ट्रैफिक रूल्स की को फॉलो करना चाहिए सारा कुछ। अभी आप राइट साइड पे देखेंगे तो बहुत अच्छे बादल आ रहे हैं और मैं कोशिश करूँ आपको दिखाने की। अभी सिग्नल खुलता है तो मज़ीद आगे जाके आपको दिखाते हैं कि दोपहर को बहुत गर्मी थी और अमूमन ऐसे होता है जब बहुत गर्मी होती है तो शाम को आंधी आ जाती है और मौसम थोड़ा सा प्लेजेंट हो जाता है। तो अभी भी ऐसे ही है जी, इशारा खोल के आगे चलते हैं और आगे से मैं यहाँ से राइट टर्न करूँगा। ये रोड अगर लेफ़्ट जाएंगे तो हम ठोकर की तरफ चले जाएंगे, मुल्तान रोड लाहौर से बाहर, और यहाँ से अगर राइट हो जाएंगे तो हम नहर की तरफ चल पड़ेंगे। नहर की बात अगर करें तो थोड़ा सा मैं इन्फॉर्मेशन दे दूँ। आप में से शायद लोगों को पता हो, जिनको नहीं पता उनके इन्फॉर्मेशन के लिए, पाकिस्तान का जो केनाल सिस्टम है जिसमें BRB नहर है, जो ये लाहौर की भी नहर है, ये भी इंक्लूड होती है। एशिया का सबसे लार्जेस्ट केनाल सिस्टम है पाकिस्तान का, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता दूँ। अच्छा जी, सामने देखिए मौसम बिल्कुल ही चेंज हो गया है, बहुत ज़बरदस्त मौसम हो गया है और अभी हम केनाल पे जा रहे हैं और लग रहा है कि आंधी आने वाली है और मौसम ठंडी ठंडी हवा आ रही है और अब मज़ा आना शुरू हो गया है राइड का। तो थोड़ा सफ़र मेरा रह गया है। मैंने यहाँ से आके मॉल रोड पे होने और वहाँ से मैंने हाजी कैंप के करीब थोड़ा सा काम है, वहाँ पे मैंने जाना है। तो आगे चलते हैं जी और देखते हैं जी मौसम आगे जाके कैसा होता है।
जी आंधी आ गई है बहुत ज़बरदस्त किस्म की, और देखते ही देखते देखें जी मिट्टी शिट्टी उड़नी शुरू हो गई है। और आपको कुछ और बाइक वाले मेरे दोस्त भाई नज़र आ रहे होंगे। अगेन प्लीज़ हेलमेट पहना करें अच्छी क्वालिटी का। अभी देखिए आंधी आई है तो बड़ा फ़ायदा है, मैंने तो हेलमेट का वाइज़र नीचे कर लिया और मिट्टी शिट्टी कुछ भी नहीं जा रही है और मैं इस वेदर को एंजॉय कर रहा हूँ। ऑल्दो कपड़े शपड़े फुल मिट्टी शिट्टी से भर गए होंगे, लेकिन इट्स फाइन। देखें कि स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा कि कितनी आंधी आ गई है, लेकिन हवा बहुत मज़े की थी, बहुत ठंडी ठंडी और थोड़े थोड़े बारिश के कतरे भी गिर रहे थे। तो अभी हम अंडरपास से गुजरेंगे तो आप लोग देखें कि क्या ज़बरदस्त मौसम हो गया है। जून के महीने में ऐसा ज़बरदस्त मौसम लाहौर में कम कम होता है। ये भाई किसी पॉलिटिकल पार्टी का कुछ सामान लेके जा रहे थे तो उनके इधर गिर गए थे फ्लैग श्लैग, तो जिसकी वजह से ट्रैफिक थोड़ी सी डिसरप्ट हो गई थी। कुछ लोग यहाँ पे रुक गए थे कि बारिश शायद बहुत ज़्यादा हो रही है, लेकिन हल्के फुल्के खतरे थे, बहुत ज़्यादा बारिश नहीं थी। बजाय इसके वेट करने के हम अपनी डेस्टिनेशन पे चलते हैं और आगे मज़ीद जो है आपको दिखाते हैं। थैंक यू।